यूट्यूब फैमिली, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से हैं, मज़े में हैं, खुशबाश हैं और मेरी वीडियो को हमेशा की तरह लाइक कर रहे हैं। आज बस एक कैजुअल सी वीडियो है जिसके अंदर मैं आपको बताऊंगी कि ग्रोसरी की जो शॉपिंग है वो हम लोग मंथ के स्टार्ट में कर लेते हैं और क्या क्या चीज़ें मैं मंगवाती हूँ मम्मा के साथ और उनको किस किस तरह से सेट करते हैं। ठीक है, तो मैं अब हम आपको अपना ग्रोसरी हॉल दिखाऊँगी, तो चले शुरू करते हैं। ये है ऑलमोस्ट जो ग्रोसरी हमें एक मंथ में चाहिए होती है। इसके अलावा जो चीनी, चावल और जो शक्कर है वो पहले ही मंगवा लिया था 5-5 किलो के हिसाब से, और जो आटा था वो भी हम लोगों ने मंगवा के पहले ही स्टोर कर लिया हुआ है। ठीक है, ये सिर्फ़ और सिर्फ ग्रोसरी है जो रेगुलर डेज़ में हमें चाहिए होती है। तो मैं क्या करूँगी, मैं सबसे पहले जो लिस्ट मैंने तैयार की थी कि हमें ये मंथ में चीज़ें चाहिए या घर में ये चीज़ें ख़त्म हो गई, उसके साथ मैं मैच करूँगी कि कौन सी चीज़ आई है और कौन सी चीज़ नहीं आई है, और उसके बाद फिर हम इसको अपनी जो कैबिन है उसके अंदर सेट करेंगे।
पकोड़े, क्योंकि बारिश का मौसम है, बल्कि बारिश हो रही है और बारिश में गरम गरम पकोड़े और रोटी और साथ में दही की चटनी धनिया पुदीने के साथ बहुत मज़े की लगती है। अब हम बनाएंगे पकोड़े, और पकोड़ों के लिए यहाँ पर से मैं लूँगी थोड़ा सा पुदीना, जो यहाँ पर बेचारा लगा हुआ है। ठीक है, ये पुदीना, फ्रिज के अंदर धनिया जो है वो ऑलरेडी प्रेजेंट है। अब बस हम पकोड़े बनाएंगे और साथ में चटनी।
शाम के 5 साढ़े 5 का टाइम है। नमाज़ जो है वो मैंने पढ़ ली है और इस वक्त बाहर बहुत ही प्यारा मौसम हुआ हुआ है और मैंने जो चाय है वो भी बनने के लिए रख दी है। मज़े की चाय बना रही हूँ अदरक वाली, साथ में मिठाई एज़ यूजुअल और जो दोपहर में पकोड़े बचे थे वो साथ। और इस मौसम के साथ चाय पियेंगे और एंजॉय करेंगे। चाय जो है वो बॉयल हो गई है, अब बस इसको सर्व करना है। अब मैं इसको कप्स में डालूँगी और बाकी चीज़ें भी प्लेट्स में सर्व करूँगी।